वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, हमारे पास आया था एक डाइकिन का मशीन और इस मशीन से रिलेटेड इस लीकेज से रिलेटेड इस मशीन में एक वीडियो बनाए थे और अपलोड भी किए थे। और इस मशीन में आप देख सकते हैं, आपको हम बताए भी होंगे कि लीकेज टेस्टिंग कैसे किया जाता है। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए फिर से मैं बता देता हूँ, हमारा जो यहाँ पर मशीन है, इस मशीन एरिया में हमने दो पाइप इस तरह का बनाए हैं। इसमें यहाँ पर ब्लॉक किया हुआ है और इसमें भी इस पाइप में ब्लॉक किया हुआ है और इससे हमारा गैस जो है इसमें होल्ड हो चुका है। और आप इस मशीन में देख सकते हैं, ऑब्वियसली हमने 400 प्रेशर डाल चुके हैं और ये प्रेशर हम कल शाम को 8 बजे के लमसम में डाले थे। और इसी तरह का इंडोर में भी हमने इस नोजल को बना के रखे हैं। 2 चार्जिंग पिन है, एक को नट कस देते हैं और दूसरा को इस तरह से ब्लीचिंग कर देते हैं। और आप देख सकते हैं ये भी मेरा जो है 350 प्रेशर डाले थे और 350 प्रेशर पूरा मुकम्मल है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोग को ये प्रेशर डालने का पूरा वीडियो समझ में आ गया। और हमारा ये जो मशीन है, हमें एक चीज़ डाउट लग रहा था कि क्या मुझे लीकेज मशीन में है या नहीं है। तो चलिए वो चीज़ तो फाइनल हो गया। तो चलिए अब हम इस चीज़ को फिर से यहाँ पर फ्लैरिंग बना लेते हैं इस पाइप में और सारा पाइप जो है एक दूसरे से मशीन में टाइट कर देंगे बेहतर से। इससे मुझे ये पता चला कि इससे पहले जो मशीन में लीकेज हुआ था, वो लीकेज होने का कारण जो है मेरा फ्लैर से ही लीकेज हुआ था। और ये मशीन 1 साल पहले लीकेज हुआ था और हमने इस मशीन को 1 साल बाद बनाने आए। तो इससे मुझे पता नहीं चला कि एक्चुअली में लीकेज कहाँ से हुआ है और नहीं हुआ है। इसीलिए हमने कल रात को ये प्रेशर मशीन भी लिए और चलिए इसको हम रिव्यू वीडियो कल बना के डालेंगे और उसके बाद आपको समझ में आया कि ये मशीन किस तरह है और किस तरह से वर्क करता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरे ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और भी इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ और नेक्स्ट वीडियो में दिखाता हूँ कि इसके बाद हम लोग कौन सा मशीन बनाएं। तो नेक्स्ट वीडियो दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा बहुत सारा डाइकिन का मशीन लगा हुआ है और इस मशीन का वर्क करेंगे। और ये मशीन तीनों चारों वर्क होने के बाद मेरा जो मशीन जो बचा है, और ये मेरा सैमसंग का बचा हुआ है, इस मशीन का भी वर्क करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो पे बिल्कुल बने रहें। हम एक एक पार्ट में किस तरह से मशीन को रिपेयर करते हैं, बनाते हैं, क्या प्रॉब्लम हुई है, हमने सारे चीज़ पार्ट बाय पार्ट करके दिखाते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।